लोग दिल्ली में आके कुतुब मीनार भी घूमते हैं और ना जाने कहाँ कहाँ विजिट टूरिस्ट पे जाते हैं, और मैं कहाँ घूम रहा हूँ सिर्फ आप लोग के लिए, वीडियो बनाने के लिए। आए दिखाते हैं अंदर कटने वाली सीन, जहाँ पे कटते हैं सर। ये देखिए भाई, खून ही खून। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कितने मुर्गे और कितने बकरों की बलिदानी हो चुकी होगी सुबह से अब तक। पूरे खून ही खून है। और उम्मीद करता हूँ अंदर जाने की हिम्मत नहीं पड़ रही हमारी, क्योंकि इतना खून देखने के बाद तो वैसे ही मुझको चक्कर रहता है और लगता है चिकन मटन खाना ही छोड़ना पड़ेगा। ये देख रहे हो भाई, ये देख रहे हो, ये देखो और दिखाऊं, ये देखो, ये देखो नीचे। वाली भाई, आ कहाँ से गया।